अस्सलामुअलैकुम, कैसी हैं मेरी प्यारी प्यारी बहनें। वेलकम बैक टू माय चैनल। हैदराबाद में हुई अगेन बारिश, एकदम फिल्मी हीरोइन जैसी। जब चाहे एंट्री मार लेती है बिना बताए। कभी सूरज चमक रहा होता है तो अगले ही 5 मिनट में ऐसे बादल आ जाते हैं जैसे कोई फंक्शन हो रहा हो। तो कपड़े सुखाने बाहर डालते हैं, बारिश कहती है भाई मजाक कर रही हूँ, लो दोबारा आ गई मैं। सड़कों पे पानी इतना जमा हो गया है कि लगता है मिनी स्विमिंग पूल खुल चुका है। बच्चे मस्त मज़ा ले रहे हैं, बड़े लोग बस अपनी चप्पलों को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, रिक्शे वाले फुल स्पीड में चल रहे हैं। सोचा हम भी निकल पड़ते हैं छोटी-मोटी ग्रॉसरी करने के लिए, और कि इस मौसम में पकौड़ों के बगैर तो गुज़ारा ही नहीं है। क्या था, बहनों के मियाँ जी को पकड़ा और निकल चुके हम। अच्छा, यहाँ मार्ट में पहुँच चुके थे, यहाँ पे खीरे सबसे पहले मैंने देखे तो वहाँ पे मुझे इतने ज़्यादा अच्छे नहीं लगे। ये हसन साहबज़ादे साथ आ चुके थे, इन्होंने काफ़ी खैर मेरी हेल्प की। मुझे सारे इन्होंने शॉप्स पकड़ाते गए और मैं इनको डालती गई। मैंने हरी प्याज़ भी थोड़ी-सी बाय की, तो ये हरी प्याज़ मुझे ऑमलेट्स वगैरह में और चाइनीज़ में बहुत अच्छी लगती है। बाकी अब थोड़ी हमने मिर्ची वगैरह खरीद ली। ये कैप्सिकम शिमला मिर्च मुझे लेनी थी, लेकिन मुझे कुछ इतनी फ्रेश नज़र नहीं आई तो मैंने इसको स्किप कर दिया। भिंडी बहुत ज़्यादा फ्रेश नज़र आ रही थी तो मैंने कहा चलें, एक मेन्यू तो एक टाइम का मेरा डिसाइड हो गया कि चलिए भिंडी बना ली जाएगी। तो मैंने भिंडी जल्दी जल्दी ले ली क्योंकि बारिश जो है वो सुनने में आ रहा था कि तेज़ स्टार्ट हो चुकी है अगेन। तो दिल भी बहुत खुश हो रहा था, एक्साइटेड भी थी कि पता नहीं क्या होगा, क्योंकि बाइक पर आए थे और कैसे जाएंगे वापस। बहनों, जब तक लाइफ में एडवेंचर ना हो मज़ा तो आता ही नहीं है। चलें आज बारिश में हम बाइक पे जाएँगे, लेट्स सी हमारे साथ क्या होता है। अच्छा, मुझे ग्रॉसरी छोटी-मोटी जो करनी थी वो जस्ट मैंने बाय करना स्टार्ट कर दी थी। यहाँ पे हसन साहबज़ादे साथ आए हुए थे तो इनको समझ ही नहीं आ रहा था, मुझे जगह-जगह लेके जाते जा रहे थे, मम्मा ये ले लें, वो ले लें। अब वो सेरेलैक की तरफ हाथ बढ़ा रहा था, मम्मा ये भी ले लें। अब मैं उन्हें कैसे बताती, बेटे ये आप ये बड़े हो चुके हो, ये आपकी खाने वाली चीज़ें नहीं हैं। लेकिन बच्चे तो बच्चे ही होते हैं, और बच्चा जब हसन जैसा हो जिसने बस ज़िद पकड़ ली तो पकड़ ली, या तो उसके सवालों का जवाब दिया जाए या उसकी ज़िद पूरी कर दी जाए। तो मैंने कहा चलें ठीक है बेटा, आप यहाँ से कोई आप फ़ॉर्मूला दूध ले लें। तो फिर उन्होंने कॉम्प्लेन लिया कि मम्मा चलें आप ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर मुझे दिला दें। तो मैंने कहा चलें ठीक है, आप अब निकलें। बस अब मेरी कोशिश ये थी कि बस इसको काउंटर की तरफ ले चलूँ जल्दी से, और ही और कुछ चीज़ ना देखे। निकलते-निकलते इनको चॉकलेट्स नज़र आ गए तो इन्होंने कहा मम्मा ये भी ले दें। मैंने कहा चलें ठीक है, बस बेटा आप अब बाहर जाने की करें। और रश अच्छा खासा नहीं था वहाँ पे, क्योंकि स्टार्ट हो चुकी थी तो बहुत सारे लोगों ने जाना जल्दी स्टार्ट कर दिया था। जैसे ही बाहर आई तो ये देखें कितना खूबसूरत मंज़र, और इस बारिश में हम बाइक पे रवां-दवां। तो ये पॉइंट देख के मुझे याद आ गया कि इसको मैंने गटर पॉइंट बनाया हुआ था। तो यहाँ पे लास्ट टाइम जब बारिश हुई तो इसमें बाकायदा गटर का पानी उबल रहा था। खैर बहुत मज़ा आ रहा था, बहुत ज़्यादा मैंने एन्जॉय किया। सच बताऊँ तो दिल तो अभी भी यही चाह रहा था कि थोड़ी देर और बाहर रुक लिया जाए, लेकिन क्या करें, क्योंकि बारिश तेज़ हो रही थी, वो बाइक किसी भी वक़्त रुक सकती थी। तो बस घर पे आते ही मियाँ जी ने फ़रमाइश कर दी कि जल्दी से बेगम पकोड़े बना लिए जाएँ। तो मैंने लच्छेदार पकोड़े बनाना सोचा, तो इसके लिए सबसे पहले मैंने प्याज़ को स्लाइस में कट कर लिया, मैंने आलू जल्दी से पकड़े उनको भी मैंने स्लाइस में कट कर लिया। सोच रही होंगी पता नहीं कौन से लच्छेदार पकोड़े बनाए जा रहे हैं, तो ये मेरे बाबा की रेसिपी है जिसको मैं फ़ॉलो करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा ये पसंद है, लच्छेदार पकोड़े। इसमें हर चीज़ को आपने स्लाइस पतले-पतले स्लाइस में कट करना होता है, बस ये इसमें कोई इतनी कैंची तो है नहीं है। अच्छा, इसके बाद मैंने धनिया जो लेकर आई थी मार्ट से वो मैंने अच्छी तरह वॉश किया। अच्छा, धनिया वगैरह जो भी आप लेकर आते हैं बारिश के दिन में स्पेशली, तो बहुत अच्छी तरह उसको 2-3 दफ़ा पानी निकाला करिए। देखिए मैं अभी दिखाती हूँ आपको कि 2 दफ़ा पानी निकालने के बाद भी कितना ज़्यादा मिट्टी वाला पानी है। जल्दी-जल्दी मैंने इसमें धनिया डाल दिया क्योंकि अंदर से ऑर्डर पे ऑर्डर आ रहे थे, बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है, जल्दी-जल्दी करो, तो मैंने बस जल्दी चीज़ों को मिक्स किया। इसके बाद सबसे पहले मैंने डाल दिया इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट, क्योंकि इसके बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसमें, और ये मैंने थोड़ा-सा देसी घी इसमें डाल दिया। देसी घी या दही डालने से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत मज़े के बनते हैं। अच्छा, इसके बाद ये मैंने जो है क्रश किया हुआ सूखा धनिया और ज़ीरा इसका मैंने एक बना के रखा होता है, तो वो मैंने इसमें डाल दिया। नमक आप अपनी हस्बे ज़रूरत जितना आपने डालना है आप डाल सकते हैं, क्योंकि मैं तो बाद में टेस्ट कर लेती हूँ। जिसमें मैंने पिसी हुई मिर्च डाल दी है, और थोड़ी-सी मैंने जो है ना इसमें अब अजवाइन होती है ना वो ज़रूर डाला करें। इससे ये है कि बादी नहीं होता, पेट में जिनको गैस वगैरह हो जाती है वो चीज़ नहीं होती है, ईज़िली हज़म हो जाता है। अच्छा, इसके बाद मैंने थोड़ा-सा इसमें जो है ना बेकिंग पाउडर जो है, ये बेकिंग सोडा जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप डाल दें, और देन फिर इसमें आपने बेसन डाल देना है। बेसन डालने के बाद आपने एक चीज़ ये करनी है कि इनको पहले हाथ से आपने मिक्स करना है। फिर देन फिर आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करते जाएँ, और अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसमें आप बेसन वगैरह ऐड करते जाएँ। अब बेसन का मुझे डाउट हो रहा था पता नहीं क्या बनेगा, क्योंकि बेसन मेरे पास कम था और मार्ट से अभी आए थे, तो मैं दोबारा भी मार्ट के लेके आती,
तो शामत आ जानी थी मेरी। तो बस मैंने अल्लाह का नाम लेके सारा जितना था इसमें मैदा, मुझे बहुत रूखा-रूखा ये लग रहा था, तो मैंने कहा चलें सारा इसमें डाल दिया जाए। तो ये सारा मैंने इसमें डाल दिया बेसन और बस इसको मिक्स कर दी गई। अच्छा, कभी ऐसा हो भी जाता है मेरे साथ तो ख़ैर मोस्टली होता ही होता है कि अक्सर चीज़ें कम हो जाती हैं, ऐसे पकोड़े बनाते हुए, चाइनीज़ पकोड़े बनाते हुए। तो आप यकीन नहीं करेंगे, मैं चाइनीज़ पकोड़े बनाते हुए उसमें थोड़ा-सा बेसन ऐड कर देती हूँ और ये वाले पकोड़े बनाते हुए इसमें थोड़ा-सा मैदा ऐड कर देती हूँ, क्योंकि घरदारी जो होती है ना उसमें थोड़ी आप इस तरह की जो होती है ना टिप्स, वो बड़ी काम आ जाती हैं। फिर जल्दी से मैंने कढ़ाई रखी है, अभी जो मैं सब्ज़ी वगैरह खरीद के लेकर आई थी, बस भिंडी धोते-धोते मुझे याद आया क्यों ना भिंडी के पकोड़े बना लिए जाएँ। तो मैंने बस 5-6 भिंडी उठाई और जल्दी-जल्दी इनको मैंने कट करना स्टार्ट किया। उनको भी मैंने इस तरह से बीच में कट करके स्लाइस में कट कर लिया। क्योंकि जब हर चीज़ स्लाइस में कट हो रही है तो मैंने कहा चलिए इसको क्यों पीछे छोड़ दिया जाए। तो मैंने कहा किसी को बताऊँगी नहीं, लेट्स सी किसी को पता चलता नहीं चलता। और कांट यू बिलीव सिस्टर्स कि इतना मज़ा आया इनको, बच्चों को और इनके बाबा को, सबको इनफैक्ट बहुत मज़ा आया। किसी को पता ही नहीं चला कि भिंडी खाई जा रही है। मैंने जल्दी से कढ़ाई में एक पकौड़ा डाल दिया, एक नमक वगैरह टेस्ट करने के लिए। बाद में फिर याद आया कि अभी भी मैंने स्टोव ऑन किया था, तो मैंने क्यों डाला इसमें, लेकिन ख़ैर डाल चुकी थी। मैंने कहा चलिए टेस्ट कर लिया जाए। अब जो हरी प्याज़ लेकर आई थी, इसको मैं स्टोर कर लेती हूँ। स्टोर करने के लिए सबसे पहले मैं इसको वॉश करके जो इसकी टिप्स वगैरह है वो कट कर देती हूँ। आगे से जो इसका अनियन है उसको कट कर लेती हूँ, क्योंकि उसी की वजह से जो है ना प्याज़ हम ज़्यादा देर इतनी देर फ्रिज में रख नहीं सकते ऐसे कट करके ना। तो इस वजह से मैं इसको आगे से कट कर दिया मैंने, और जो उसका ग्रीन पार्ट है उसको मैंने पीछे से सारी टिप्स वगैरह कट करके उसको मैं रखती जा रही हूँ। साथ ही मिस अबिहा मेरे पास आ गई हैं जल्दी से कि मम्मा आप पकोड़ा बन गया होगा, मुझे जल्दी से दे दें, मैं नमक टेस्ट कर लूँ। नमक जल्दी से टेस्ट किया उन्होंने और फिर बताया कि चले मम्मा ठीक है, आप जल्दी बस बना दें। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं एक रोबोट हूँ या मैं इंसान हूँ, मैं इतनी जल्दी तो नहीं कर सकती हूँ, लेकिन फिर भी देखिए मैं कितनी जल्दी-जल्दी विदिन अ आवर मैंने सब कुछ ये रेडी भी कर लिया था। खाना भी बना लिया, ये भी कर लिया, रिफ्रेशमेंट भी बना ली, चाय भी बना ली और बच्चों को भी खुश कर दिया। फिर इसमें डालने के बाद जो है मैंने जो इसके अनियन वाला पार्ट्स जो भी मैं आपके सामने ज़िक्र कर रही थी, वो मैंने कहा ज़ाया करने से बेहतर है कि मैं इसको इसी में डाल देती हूँ। तो मैंने उसको इस बैटर में डाल दिया कि चलो लास्ट वाला जो मेरा पराठा है उन्हें मैं सब्ज़ी वाला बना लेनी है। एक करती मैंने सोचा कि वो वाला मैं पहले वाला जो है वो अलग रखूँगी, क्योंकि अगर किसी ने नहीं खाया तो ये तो नहीं होगा ना कि सबका मैंने मूड ऑफ कर दिया। किसी को नहीं खाना होगा तो मैं इसको सेपरेट कर दूँगी। अच्छा, ये इसको मैंने हरी प्याज़ को स्टोर करने के लिए सबसे पहले ही मैंने एक ट्रे ली, उसमें मैंने टिश्यू पेपर अच्छी तरह फैला दिया और कोशिश की कि इसको मैं अच्छी तरह ड्राई कर दूँ, जितना मैं ड्राई कर सकती थी। फिर मैंने इसको बारीक-बारीक कट कर लिया। कट करने के बाद बस मैं इसको फैला दूँगी उस ट्रे पे और इसको जब तक आधा घंटे तक कम से कम मैं इसको थोड़ा-सा ड्राई कर लूँगी, ताकि पानी ना हो उसमें, क्योंकि जब पानी होता है तो वही इसको जो है ख़राब करता है। ज़रा-सा पानी जैसे आप धनिया स्टोर करते हैं, धनिया, पुदीना, हरा मसाला स्टोर करते हैं, इसी तरह से इसको स्टोर करना होता है आपने। मैं इसको स्टोर करने के लिए जो है वो जिस बॉक्स में रखना होता है उसमें भी आगे ऊपर-नीचे टिश्यू पेपर अगर रख लूँ, उससे भी ये अच्छा ख़ासा टाइम निकाल लेते हैं। बस फिर वेजिटेबल मैं बास्केट लेकर आ गई जल्दी से। मैंने ये सारे खीरे और जो अभी ग्रोसरी करके लेकर आई थी वेजिटेबल सारी, वो मैंने सारी इसमें जल्दी लगा ली, क्योंकि बच्चे जो हैं वो ऐसे ही उठाकर खा लेते हैं। तो जो भी मैं सब्ज़ी वगैरह या कुछ भी एक्स वाई ज़ेड मैंने फ्रिज में रखा होता है, फ्रूट्स वगैरह सब कुछ मैं पहले वॉश करती हूँ, देन मैं उसे रखती हूँ। बच्चों को पता नहीं होता, वो कभी ऐसे ही चलते-फिरते फ्रिज खोल ली, ये निकाल के खा लिया, तो कभी वो निकाल के खा लिया। इससे बेहतर है कि जो मेरी बहनें हैं वो भी घर में, जब छोटे बच्चे हैं तो काइंडली जो भी फ्रूट्स आपके घर में आता है, कोई भी वेजिटेबल आ रही है तो आप उसको प्लीज़ वॉश करके रखें। जल्दी-जल्दी इसको मैंने सेकंड वाला जो डाला उसके अंदर पराठा, और पहले वाला जो है मैंने उसको थोड़ा सेपरेट ही रखा, क्योंकि मुझे डाउट था कि पता नहीं खाएँगे नहीं खाएँगे। तो बस जल्दी मैंने ये करने स्टार्ट कर दी। तो इनके पापा कह रहे थे कि हम साथ ही बैठकर खाएँगे। तो मैंने कहा फिर आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि चाय भी बनेगी अभी अभी 10 मिनट कम से कम मुझे लगेंगे। तो उन्होंने कहा चलो ठीक है हम वेट कर लेंगे, इट्स ओके, जहाँ इतना हमने वेट किया है तो 5 मिनट और सही। आप ये कहते थे, मुझे खुद भी बहुत जल्दी हो रही थी, क्योंकि सुबह बच्चों का स्कूल था। टाइमिंग जो है वो 8 बज चुकी है। मैं बच्चों को बहुत जल्दी सुला देती हूँ, मतलब 9 बजे भी हद है कि बच्चे मेरे अगर जाग रहे हों तो। क्योंकि बच्चे जो हैं वो दिन में सोने का टाइम ही नहीं उनको मिलता। अब वो रात में शाम में अपनी नींद पूरी कैसे करेंगे बच्चे? अब वो 9 बजे तक अगर सो जाते हैं, देन वो साढ़े 6 पौने 7 बजे तक सुबह उठ जाते हैं खुद ही। दफ़ा तो ऐसा होता है कि मुझे वो उठा रहे होते हैं कि मम्मा प्लीज़ हमें स्कूल जाना है, उठ जाएँ। जल्दी ये पकौड़े बन चुके थे, मैंने जल्दी से चाय ऊपर चढ़ा दी। चाय भी आज हसन की भी चाय थी, तो मैंने इसमें कोई अपना गरम मसाले वाली चाय नहीं बनाई है। मैंने जस्ट चीनी पत्ती वाली चाय बनाई कि चलें वो भी खा लें, क्योंकि जो मैं मसाले वाली चाय बनाती हूँ वो मेरे हसन को पसंद नहीं है, हसन हुसैन को। तो मैंने कहा चलें आप रहने दें, फिर मैं ऐसी चाय बना लेती हूँ।
बनाते-बनाते अंकल ने मैसेज दिया कि बेटा मेरे लिए भी चाय बना लें, तो मैंने कहा चलें ठीक है। आज अंकल की चाय जो है वो डायबिटिक पेशेंट हैं, तो ये स्टीविया थोड़ा उनके लिए यूज़ किया जाता है। इस तरह एक साशे में जो है वो उनके 4 कप आधे-आधे सो क्योंकि इन्होंने सिर्फ़ चखने चस्का होता है ना, चस्का पूरा करना सी अपना, बस वो चस्के के लिए चाय ज़रा-सी पीनी होती है। भले आप उन्हें ना 1/4 कप भी चाय दे दें तो इट्स ओके, लेकिन चाय होनी चाहिए बस। बस जिस दिन उनको चाय दी, अब हसन को मैंने कट कर दिया बीच में, मैंने कहा बेटा आपको नींद नहीं आएगी आप चाय रहने दें, क्योंकि मैं भी टी लवर हूँ और इनके बाबा को तो इतनी पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी वो पी लेते हैं अगर मैं बनाऊँ तो। बाद बस अब ये भागती हुई आ गई कि मम्मा पापा पेटीज़ भी लेकर आ गए हैं, तो हम साथ ही सब खाएँगे। मैंने कहा चलें ठीक है, बस मैंने अलग-अलग दोनों पकौड़े रखे और मैंने कहा पता ना चल जाए इनको, और साथ मैंने पेटीज़ रखे और ये हम अंदर जाके शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह खाना वगैरह स्टार्ट कर दिया। बस एक कमरे में ले जाते ही जो है वो बहनोई मेरे आए नीचे और उन्होंने आके मुझे केक दिया और मुझे गुड न्यूज़ दी कि उन्होंने न्यू गाड़ी ली है। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि वो बहनोई जो हैं वो बहुत ज़्यादा दिल से इज़्ज़त देते हैं। हालाँकि आजकल के जो लोग हैं वो ज़रा रिस्पेक्ट नहीं देते, वो समझते ही नहीं हैं इस रिलेशन को। सबसे ज़्यादा खूबसूरत रिलेशन है। बच्चों की उम्मीद हो गई कि चले मम्मा जी एक के बाद एक पार्टी हमारी हो रही है। बच्चों को खिलाया मैंने और दिल से बहुत सारी दुआएँ भाई के लिए निकली। अल्लाह ताला उनकी मुबारक करे उनको ये गाड़ी। और चलो ब्लॉग बस अब बहुत ख़त्म होने वाला है। दुआ में याद रखिएगा। ब्लॉग पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट एंड शेयर करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।